किलर कफ सिरप सबु सरकारी नियम को फू करी तैयारी होतिला कफ सिरप कोल्ड ड्रिंक प्राय 350 प्रकार नियम उल्लंघन और बेआईन केमिकल व्यवहार करी ई सिरप प्रस्तुत करुतिला कंपनी मध्य प्रदेश रो कफ सिरप ट्रेजेडी परे औषध प्रस्तुतकारी कंपनी श्रेसान फार्मा उपरे रेड करिछि तमिलनाडु ड्रग्स कंट्रोल विभाग पक्षरु कांचीपुरम स्थित श्रेसान फार्मार लैब रे रेड करा जाइछि रेड बेले औषध प्रस्तुति बेले सांघातिक त्रुटि नजर को आसीछि अत्यंत अस्वच्छ अस्वास्थ्यकर परिवेश रे औषध प्रस्तुत करा जाउथिबा जानिबा को पाइछि विभाग औषधर प्रस्तुति पई कोनोसी मानक प्रणाली नथिबा बेले गुणवत्ता जांच और बैच लगाइबाकू भी कोनोसी कर्मचारी नियुक्त करि नथिले कंपनी कर्तृपक्ष कंपनीर कफ सिरप कोल्ड ड्रिंक व्यवहार करी मध्य प्रदेश रे 14 जन शिशु और राजस्थान रे 2 जन शिशुंकर मृत्यु होइतिला ए मामला रे अभियुक्त डाक्टर प्रवीण सोनी को गिरफ्त करिछि पुलिस ए संपर्क टिके अधिक विस्तृत भाव में आलोचना करबा वर्तमान आम सहित फोन लाइन रे जोड़ी होइछंती स्वास्थ्य विशेषज्ञ डॉक्टर सुनील कोटा डाक्टर कोटा स्वागत करुछि आपनको न्यूज कॉरिडोर को ये जो कोल्ड ड्रिंक को नहीं वर्तमान हटचमट सृष्टि होइछि एवं जहाँ तथ्य वर्तमान सामना आसुछि सांघातिक तथ्य जे 350 नियम उल्लंघन करिथिला एवं बेआईन केमिकल प्रस्तुत करिकी बेआईन केमिकल माने व्यवहार करिकी कोल्ड ड्रिंक को प्रस्तुत करा जाउथिला अस्वच्छ एवं अस्वास्थ्यकर परिवेश रे प्रस्तुत होइथिला डॉक्टर कोटा कफ सिरप काश हेले साधारणतः दिया जाए लोक मानकू किंतु याकू देखिले एवं याकू सुनिले पढ़िले एभली लागुछि जे प्रकृति रे ये रोग भल करबा पई ये मेडिसिन तयारी होइथिला ना आहुरी लोकन को मरण मुह को ठेली देबा पई मेडिसिन प्रस्तुत होइथिला प्रकृति डॉक्टर कोटा निश्चय देखंतु हमरो भारतर जे भली गोटे चिकित्सा प्रणाली रहिछि जदियो हमरो नियम रहिछि जे डाक्टरन को बिना प्रेस्क्रिप्शन आमे मेडिसिन नै परिबा नाही कफ सिरप गोटे भली गोटे मेडिसिन आपण देखिबे जे घरे घरे लोके बिना डाक्टर प्रेस्क्रिप्शन रे ग्रहण करथांती एभली वर्तमान जो तथ्यटी सामना को आसी जे जन डाक्टर प्रेस्क्रिप्शन पर मध्ये एभली गोटे कफ सिरप मिलिछि तो निश्चय गोटे माने दुखदायक कथा कहि परिबा देखो गोटे माने जो जेकोसी भी मेडिसिन होना कहीं कि ताहार गुणवत्ता जांच करबा काहा पक्षे सापेक्ष न थाए से डाक्टर होंतु अथवा रोगी होंतु अथवा परिवार बंद कारण से जो आमर जेकोसी भी मेडिसिन तैयारी हुए से गोटे रही था एक्टिव फार्मास्यूटिकल इनग्रेडिएंट माने ताको कहिथाव आमे जे जहा जो तथ्य जो मुख्य तथ्य जो आमको से गोटे रोगर उपशम मिलता है ताहा छड़ा किछि अन्य किछि फार्मास्यूटिकल सब्सटेंस जाको आमे एक्सिपिएंट बोली कहिथाव सेगुडा का मध्य व्यवहार होता है जेंति आपण कहि परिबे किछि वेहिकल किछि प्रिजर्वेटिव किछि अदर एडिटिव माने कलरिंग एजेंट से बड़ी किछि थाए जोगुडा किछि हमर विश्व स्वास्थ्य संगठन तरफ प्रिस्क्राइब होइतिबा लिमिट होइछि जेंति आपण कहि परिबे वर्तमान जो एई क्षेत्र रे कोहा जाउछि कि एथिलीन ग्लाइकल एवं डाई एथिलीन ग्लाइकल कोहा जाय जे 0.1% अधिक रहिबा कथा नुहे किंतु जदि सेटा सप्लाई चेन रे किछि प्रॉब्लम रहिछि अथवा जदि मैन्युफैक्चरर ठीक मात्रा रे यार डॉक्टर कोटा एठी गोटे कथा आसुछि जे जेते बेले कोनोसी मेडिसिन प्रस्तुत होई सरुछि जेंति आमे आलोचना कले जे प्रकृति रे नियमावली कोन रहिछि गाइडलाइन कोन रहिछि ये सब को उल्लंघन करूथिला एवं इथरे बेआईन केमिकल मिसुथिला किंतु जेते बेले गोटे पर्टिकुलर मेडिसिन प्रस्तुत होई सारे ताकू जांच करा गला परे ही तो ता मार्केट को छड़ा जाए ना ताले इथरे जदि बेआईन केमिकल थिला एकथा जांच करा जाय नथिला ना केमिति जानि परले नहीं इथरे एभली केमिकल अछि जहा कि इत्ते शिशु को जीवन नहीं गला ये मेडिकल को माने ये मार्केट को गला एवं लोगों को बिक्री मध्ये होथिला डॉक्टर कोटा निश्चय देखंतु माने जेकोसी माने मेडिसिन टी मार्केट को आसीबा पूर्वरु ताहार गुणवत्ता नहीं आमर जो जहाँ भी नियामक संस्था द्वारा जो माने रही जो माने अपॉइंट होती डिफरेंट रीजन रे मध्ये थांती जो आमर डीसीजीआई को ड्रग्स कंट्रोल जनरल ऑफ इंडिया तांको तरफ नियमित रूपे प्रत्येक बैच को टेस्ट करा जाए रैंडम सैंपलिंग मध्ये करा जाए तेणु देखंतु ए जो एते गुडा को प्रक्रिया दी गति कला पर भी एभली गोटे कहि परि हम जे विषाक्त कफ सिरप जहाँ मार्केट को आसिला एवं एते गुडा कुनी पिलांकर जीवन नेला निश्चय को दुखदायक विषय वस्तु किंतु प्रॉब्लम होची मु भाबुची कोठी ना कोठी जो अधिकारी माने रही यार गुणवत्ता जांच करिवारे से जांकर दायित्व रही एक्जेक्टली गोटे दायित्वहीनता कथा सामना को आसुची डॉक्टर कोटा कारण एते शिशुंको जीवन चली जाईछि 16 जण शिशुंकर जीवन चली जाईछि निश्चय मैडम दायित्वहीनता रही एवं याकू आमको चिन्हट करिया पड़िबे कहा क्षेत्र रही देखंतु एटा माने प्रथम कथा नुहे एक घटना नुहे आ पूर्वरु भी आम आलोचना करथिले जे भारत वर्षरु जो रप्तानी हितबा किछि कफ सिरप जो किछि दक्षिण अफ्रिका देशर मध्ये बड़ी समस्या होइतला जहा द्वारा कि किछि दिन पई से मेडिसिन बिक्री सेठी बंद करि जायतला
तेणु यही भली जो माने जो तथ्यटी जहाँ घटना बारंबार लोकलोचन को आसुची सामना को आसुची निश्चय गोटे चिंतार कारण देखंतु जंती अमेरिकीय एफडीए हो अथवा यूरोप देशर हमर रही ईएमए तांको भली मु भाबुची हमर डीसीजीआई मध्ये अंटा भिड़िया को पड़िबो प्रत्येकटी बैच क्षेत्र देखिया पड़िबो कारण वर्तमान गुडा जगह आपण कहि परिबो प्रोपागेंडा कंपनी को जाय अथवा किछिटा माने जेनेरिक मेडिसिन जोड़ा मिले निश्चय लोक मानक पई सर डॉक्टर जेतेबेले प्रिस्क्राइब करूछंती से माने भी तो मान विषय अवगत थिबे ये बिना जांच रे डॉक्टर किभली प्रिस्क्राइब करूछंती ये मध्ये गोटे बड़ प्रश्नवाची मैडम देखंतु एथिरे मु कहया को चाहिबी जे जने जदी सेही मेडिसिन ते मार्केट को आसी जाईछि ताहा अर्थ नियामक संस्था द्वारा ताको निश्चय रूपे ग्रीन सिग्नल मिली ताहा पर जे मार्केट रे मिली ओके जेंता में किछि दिन तळे में देखथिले जे गोटे रक्तचाप नियंत्रण पे मेडिसिन रहिसला टेल्मा जोटा कि बहु मात्रा रे लोक व्यवहार करथांदी बहु दिन धरी तार फेक मेडिसिन मध्ये मार्केट रे फ्लड हला जोटा कि जने डॉक्टर भी चिन्हि परिने कारण जदी नियामक संस्था ताको जदी ग्रीन सिग्नल देला ता तो निश्चय रूपे मार्केट को आसीबो तेणु देखो तो सबुठ बड़ कथा जे नियामक संस्था तरफ गोटे बड़ त्रुटि होईछि याको मानिबा को पड़िबो एवं ये त्रुटि आगो को किभଳି न हुए ताको चेक करबा को पड़िबो एवं आ गोटे बड़ कथा जदी मार्केट रे मेडिसिन एबे भी अछि सी किभଳି भाबरे अन्य लोकंक घर को न जीव बा अन्य शिशुंक प्रति जीवन प्रति विपद सृष्टि न करिबो ताको जांच करिवार आवश्यकता रहिछि एबे ही ताको बंद करिवार आवश्यकता रहिछि एवं कड़ारू कड़ा कार्यानुष्ठान नेबार आवश्यकता रहिछि बहुत बहुत धन्यवाद डॉक्टर कोटा विशुद्ध भाव में आम सहित आलोचन सामिल होथिबारो।